सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को KPK पेट्स लवर को और साथ ही साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप खैर खैरियत से होंगे और आपके बर्ड्स भी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज आपको मैं लव बर्ड्स का एक पेयर दिखाऊंगा जिसके चिक्स जो हैं हम उठा रहे हैं। दो एक फ्रेंड को चाहिए तो वो मैं उठा रहा हूँ, तो वो मैं अपने फ्रेंड को दूंगा, तो क्योंकि उन्हें चाहिए हैंड टेम के लिए, तो मैंने सोचा निकालने से पहले आपके साथ शेयर भी कर लूं और आपको बताऊं कि कौन से दो चिक्स मैं अपने फ्रेंड को दे रहा हूं हैंड टेम के लिए। तो इंशाल्लाह आपको मैं दिखाता हूं पेयर, क्योंकि अभी बॉक्स में ही बैठा हुआ है तो मैं आपको बना के दिखाता हूँ ये पेयर। फ्रेंड, ये चिक्स हैं, इसमें से दो चिक्स जो हैं हम उठाएंगे अपने फ्रेंड के लिए हैंड टेम के लिए, तो आपको भी साथ में बताते हैं। और ये इसमें से दो चिक्स हम उठाते हैं, तो एक ये चिक उठा लेते हैं, बड़े वाला, ये बड़ा, ये है। और एक वो येलो वाला उठा लेते हैं, वो बड़ा है। फ्रेंड्स, ये येलो वाला, तो ये हम उठा लेते हैं। और ये बाकी तीन हम वापस इधर ही छोड़ रहे हैं। ये पेयर है, तो सोचा मैंने आपके साथ शेयर भी कर लूँ। तो काइंडली वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और साथ में कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि पेयर कैसा है और चिक्स की क्या कैसे आपको रिज़ल्ट अच्छा लगा या नहीं लगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं।